मैंने पूछा चांद से कि देखा है कभी मेरे यार साहसी। चांद ने कहा व्हाट द फक। अरे डोंट फील ऑफेंडेड ऑल यू लव बर्ड्स, मैं भी हिंदी गानों की दीवानी हूँ। जब दुखी होती हूँ तो और दुख में डूब जाने के लिए एकदम परफेक्टली रिलेटेड बॉलीवुड गाने सुनती हूँ। पर देखो सच तो यही है, अब जमाने के प्यार में ना वो चांद बोलता है ना ही सूरज जलता है। जलता है तो बस ये दिल, क्यों? क्योंकि अब वादे झूठे होते हैं दुनिया के। आशिक तो बहुत हैं पर आशिकी सबके बस की नहीं है। जैसे मेरी तरह शायर तो बहुत है पर अब शायरी में वो तड़प नहीं है। फिर भी देखो मिलेनियल गर्ल हूँ, ट्राई तो मैं करूँगी। मोहब्बत के किस्से कभी भी सुनो, कहीं भी सुनो, अपने से क्यों लगते हैं? क्या वो मुझ पे गुजरा वो उसने भी सहा? और अगर उसने भी सहा तो मुझे क्यों दिए वो दर्द के पिटारे जो आज भी मेरे दिल में हरे हैं? हरे तो हैं देखो, पर अब भी हम हारे नहीं हैं। अफसाने चाहत के सब एक से होते हैं, प्यार में आशिक या यूं कहूँ दीवाने, सब एक ही दर्द तो पाते हैं। कभी कहीं किसी ने धोखा दिया तो कभी किसी ने धोखा खाया। खैर आज हम नए ज़माने में प्यार के मायने और फिर से हवा में बिखरे उन डायरी के पन्नों को समेटने इकट्ठा हुए हैं। आगे मेरी बातों में कहीं लगे कि यही वो लफ्ज़ हैं जो मुझे उससे कहने हैं, यही वो दर्द है जो मुझे उससे बयां करने हैं। तो मेरे दोस्त, हाल तेरा और मेरा एक सा है, हाँ इस खुशी में भी गम सा है। से कितना बॉलीवुड की दीवानी हूँ मैं, पर उतनी ही गालिब और फैज़ के अल्फाजों में खोई हुई कहानी हूँ मैं। तेरी तरह मैंने भी चाहा था उसे, और यकीन है इतना तो मुझे, उसने भी चाहा था मुझे। हज़ारों की मोहब्बत में पढ़कर चुना था मैंने उसे, चलो हज़ार ज़्यादा हो गए, पर काफ़ियों की मोहब्बत के बाद पाया उसे। यू नो यू हैव टू किस फ्रॉक्स टू रीच योर प्रिंस चार्मिंग, चलो यही थ्योरी लगा लेते हैं। जब वो छूता तो मैं हवाओं में उड़ती, जब वो हंसता तो मैं खुद को उसकी हंसी की वजह समझती। यही तो देखा था फिल्मों में, उसकी ज़िंदगी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी हो जाते हो तुम। उसकी खुशियाँ तो मानो तुमसे ही निकलती हों, और ऊपर से अगर आपको लफ्ज़ों से प्यार हो तो बस आप सपनों की दुनिया को पेन की स्याही से या आजकल लैपटॉप के कीबोर्ड से हकीकत में उतार देते हो। हाँ प्यार है ही इतना ख्वाबों से भरा कि जिंदगानी की ख्वाहिशें सच्ची सच्ची लगती हैं। उसके साथ साल दर साल यूँ गुजरते हैं मानो कल ही हम मिले, कल ही हम प्यार में पड़े। वो अलहड़पन बातों में मेरी, वो सयानापन उसकी आँखों में। मैं फिसलती गई, रुकना चाहा पर फिर भी ना रुक पाई, डूब गई उस प्यार के समंदर में। अब बना लिया उसे अपना सब कुछ और बन गई उसका मैं सब कुछ। हर कहानी में अक्सर लड़के ही दुख में सुनी मैंने, हर शायरी में अक्सर लड़का ही दगाबाज निकला। पर क्या कभी सोचा हमने क्या गुजरती होगी उन लड़कों पे जो मैच्योरिटी का मुखौटा पहन संभाल लेते हैं हमें हमारे हर दर्द में, छुपा लेते हैं अपने सारे आंसू अपनी गुस्से से भरी चीख में। उसका गुस्सा हमें हर दिन चुपता है, उसकी मजबूरियां नहीं दिख पाती हैं। प्यार मैं भी बहुत करती थी उससे, पर क्या कभी उसने अपने दिल का हाल मुझसे भी बयां किया था? क्यों नहीं सोचा मैंने उसने कभी मेरी तरह रोते रोते अपना दर्द खोल के मेरी हथेली पे नहीं रखा? मैंने तो सोचा फिल्मों की तरह लड़के सारे हीरो होते होंगे, भूल क्यों गई मैं आखिर होते तो वो भी हमारी तरह प्यार में साधारण से इंसान ही हैं। वो भी तो मेरी तरह किसी की बाहों में बस सो जाना चाहता है, वो भी तो मेरी तरह बस हंसते हंसते ज़िंदगी को गले लगाना चाहता है। कॉरपोरेट में काम की भागदौड़ तो हम दोनों ही करते हैं, अपने हिस्से की जिम्मेदारियां हम दोनों ही निभाते हैं, पर फिर भी क्यों घर वालों को मनाने का काम उसके हिस्से आता है? क्यों उससे घर बनाने से लेकर बसाने तक का डर सताता है? क्यों अनजाने में इंडिपेंडेंट और वेल सेटल्ड होने के बाद भी उसका डिसेंट पैकेज मेरे लिए ज़रूरी हो जाता है? प्यार तो हम दोनों ने किया था ना, तो क्यों हर बार मेरे रोने पर वो ही मुझे चुप कराता है? क्योंकि वो रो नहीं पाता है, या फिर उसकी नाराज़गी और प्यार को मेरे प्यार से कम आंका जाता है? पर जब फिर जब वो डिप्रेशन में जाता है तो मेरे लिए ये सब चीज़ें ना करे तो मुझे क्यों बुरा लगता है? क्या मेरा उसे प्यार से पैम्पर करना ज़रूरी नहीं था? क्या मेरा उसे कम सैलरी में और मेहनत करो का प्रेशर देना ज़रूरी था? नहीं, आज से मेरा प्यार की डेफिनेशन जेंडर बायस नहीं होगी। मुझे विमन एम्पावरमेंट तो चाहिए, पर अपने प्यार को नीचे गिरा के नहीं, खुद को ऊँचा उठाकर। इक्वालिटी इज़ इम्पॉर्टेंट मेरे लिए भी और तेरे लिए भी। और हाँ, फिल्मों में भी मर्द ही हमेशा क्यों लड़के को चुप कराता है? अब अगर मेरे महबूब तुम्हें रोना है तो खुल के रो लो, क्योंकि अब दुनिया को मैं तुम्हें और जज नहीं करने दूंगी।
बिकॉज अब से आई नो माई मैन हैव फीलिंग्स टू, माई मैन हैव फीलिंग्स टू।